क्या आप लोग झिंगुर का आवाज़ सुने हैं? तो आइए अब मैं आप सबको दिखाती हूँ कि कैसे आवाज़ निकालता है लोग। तो ये है इसका पंख जो कि परी की तरफ फैला के पंख से आवाज़ निकाल रहा है, और मतलब काफ़ी अच्छा इसका आवाज़ निकला है। और कब से हम लोग 10 मिनट से खोज रहे थे कहाँ है, तो फिर ये मिला हम लोग को। और फिर इसको हम लोग स्लो मोशन में रिकॉर्ड किए तो एकदम चिड़िया की तरह आवाज़ निकला। तो आप लोग सुनिए।